इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं बलगम वाली खांसी के 10 पॉपुलर सिरप के बारे में। इन सभी सिरप का यूज वर्ल्ड कप के अंदर किया जाता है, जिसको हम बलगम वाली खांसी कहते हैं। जिन व्यक्तियों को खांसी के साथ बलगम आता है तो ऐसी कंडीशन में इनका यूज किया जाता है। मेडिकल स्टोर पर आपको बहुत सारे वर्ल्ड कप के सिरप देखने को मिल जाते हैं। डॉक्टर भी ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं, इनका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। तो आपको भी इन 10 पॉपुलर सिरप के बारे में पता होना चाहिए। इन सभी सिरप के अंदर 3 मेडिसिन होती हैं। एक अम्ब्रोक्सोल होता है, दूसरा लेवोसाल्बुटामोल होता है और तीसरा ग्वाइफेनेसिन होता है। हर सिरप की 5 ml दवा के अंदर अम्ब्रोक्सोल 30 mg होता है, लेवोसाल्बुटामोल 1 mg होता है और ग्वाइफेनेसिन 50 mg होता है। अब हम इन 10 पॉपुलर सिरप के बारे में बात कर लेते हैं। नंबर 1 पर है एस्कोरिल एलएस सिरप। ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, डॉक्टर भी ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब करते हैं और ये आपको ज़्यादातर मेडिकल स्टोर पर भी देखने को मिल जाती है। सेकेंड नंबर पर है अम्ब्रोडिल एलएक्स सिरप। तीसरे नंबर पर है चेरिकोप एलएस सिरप। 4 नंबर पर है अस्तालिन एएक्स सिरप। 5 नंबर पर है सोल्विन एलएस सिरप। 6 नंबर पर है डिलिटस एलएस सिरप। 7 नंबर पर है रेसवास एलएस सिरप। 8 नंबर पर है इंडिकोप एलएस सिरप। 9 नंबर पर है मैकबेरी एलएस सिरप। 10 नंबर पर है अस्ताकाइंड एलएस सिरप। तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने वर्ल्ड कप की 10 पॉपुलर सिरप के बारे में जान लिया है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें।